बाकी इन्होंने प्रो बनाई है। वो जो डबल लगा हुआ था ना, क्या वो पीछे बैक सीट लगी थी, वहाँ पे डबल लगा। ये कंपनी की तरफ से लगी है वो मैंने उतारी नहीं थी, उसी के ऊपर ये स्टार्ट दिया उसके ऊपर डबल आए हुए थे, ये इस वजह से होता है। स्टार्ट मुझे कवर भी दे रहे थे। उसका स्टाइल भी अच्छा। कवर इसके में पड़े हुए क्या कहाँ से दूँगा? मैग्नेटिक। मैग्नेटिक है, चार्जिंग मैग्नेटिक है। इसको बंद करते हैं।